الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى وأتم الحج والعمرة لله معزز حاضرین گزشتہ درس میں عمرہ کے تعلق سے عمرہ کا طریقہ کیا ہے عمرہ کے اندر کون کون سے امور انجام دیے جاتے ہیں سرسری طور پر ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا آج کے اس درس میں حج کس طریقے سے کیا جاتا ہے حالانکہ یہ ایسی چیز ہے جو پریکٹیکلی سمجھایا جاتا ہے اس کے لیے بورڈ چاہیے قلم وغیرہ چاہیے اس کے نقشے اور تمام چیزیں اس کو بنا کر کے سمجھانا تب جا کے آدمی کی سمجھ میں آتا ہے مگر سرسری طور پر کوشش یہ کروں گا کہ آپ کو مختصر سے وقت میں حج کا جو طریقہ ہے وہ میں آپ کو سمجھا دوں عام طور سے ہندوستان پاکستان اور دنیا کے دوسرے کونوں سے جو لوگ حج کے لیے جاتے ہیں وہ متمتع ہوتے ہیں حج تمتع کرتے ہیں اکثریت حج کی تین قسمیں ہیں حج افراد حج قران اور حج تمتع یہ تین قسمیں ہیں تین کیٹیگری ہیں اس کے جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں اکثریت حج تمتع ہی کرتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ آدمی پہلے عمرہ کرتا ہے عمرے کے بعد وہ حلال ہو جاتا ہے اپنا کپڑا پہنتا ہے جو بھی چاہتا ہے جو بھی چیزیں سوائے بیوی کے بیوی حلال نہیں ہوتی بقیہ وہ ساری چیزیں اس کے لیے حلال ہو جاتی ہیں اور وہ وہاں پر مکہ کے اندر جو ذی قعدہ کا مہینہ ہے ذوالحجہ کا مہینہ ہے وہ مہینہ وہاں پہ گزارتا ہے اللہ کی عبادت دعا استغفار توبہ اور ذکر و اذکار میں وہ گزارتا ہے حج کب سے شروع ہوتا ہے 8 ذوالحجہ سے جس کو یوم الترویہ کہا جاتا ہے یوم ترویہ 8 ذوالحجہ سے آپ جہاں مکہ میں جس جگہ جس ہوٹل میں مقیم ہیں وہاں سے آپ احرام کی نیت کر کے آپ احرام پہن لیں گے اللہم لبیک اللہم حجن کر کے یہ کہہ کر کے آپ احرام پہن لیں گے باندھ لیں گے اور 10ویں ذوالحجہ تک جیسا کہ مسلم شریف کی روایت ہے کنکری مارنے تک آپ کو تلبیہ پکارنا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ 10ویں ذوالحجہ تک جب تک کنکری آپ نہیں ماریں گے جمرات کو تب تک یہ تلبیہ آپ کو پکارتے رہنا ہے گاہے بگاہے اب آپ نے احرام باندھ لیا غسل کر لیا صفائی ستھرائی اور خوشبو وغیرہ لگا لیا اب وہ تمام چیزیں جو احرام سے پہلے حلال تھی آپ کے لیے وہ حرام ہو گئی ہیں اب آپ ظہر کی نماز سے پہلے پہلے منا کی طرف کوچ کریں گے وہاں جائیں گے ظہر کی نماز سے پہلے پہلے مکہ میں ظہر کی نماز خانہ کعبہ کے اندر آپ کو نہیں پڑھنا ہوگا آپ منا کی طرف جائیں گے منا میں آپ کو قیام کرنا ہوگا ظہر عصر مغرب عشاء اور 9ویں ذوالحجہ کی فجر آپ کو منا کے اندر پڑھنی ہوگی اپنے اپنے وقت پر تمام نمازیں آپ کو ادا کرنی ہوں گی مگر قصر کے ساتھ 4 رکعت والی جو نمازیں ہیں ان کو قصر کے ساتھ 2-2 رکعت پڑھنی ہوں گی ایسا نہیں کہ آپ جو ہے واہ واہی کے چکر میں کہ چلو 4 رکعت پڑھ لیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ جب مکہ سے روانہ ہوتے اور منا میں پہنچتے تو آپ قصر کرتے تمام نمازیں جو قصر کی جانے والی ہیں جیسے ظہر ہے عصر ہے عشاء کی نماز ہے یہ قصر کی جاتی ہیں اب 9ویں ذوالحجہ شروع ہو گیا ہے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کہاں پر منا کے اندر فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ ذکر و اذکار میں مشغول ہو جائیں اور سورج کے طلوع ہونے کا انتظار کریں جیسے ہی سورج طلوع ہو جائے گا آپ کو فوراً وہاں سے تلبیہ پکارتے ہوئے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ تلبیہ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی بڑائی اس کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے آپ کو منا سے کہاں جانا ہوگا کسی کو معلوم
माशाअल्लाह, अरफात की तरफ जाना होगा। अरफात में आप मस्जिद नमरा या जहाँ भी हदूद अरफात जितना है आपको वहाँ पे क़याम करना होगा। अगर मुमकिन हो सके तो मस्जिद नमरा में आप इमाम साहब का खुतबा सुने और इमाम साहब के साथ ही जहर और असर की नमाज जमा और कसर करके दोनों को एक साथ कसर के ज़रिया दोनों इमाम के साथ अदा करें। अगर ऐसा मुमकिन नहीं है, अगर इमाम की बहुत रश होती है, बहुत ज़्यादा रश होती है, जिनके खेमे दूर होते हैं, मस्जिद नमरा तक पहुंचने के लिए आदमी को बहुत ही ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है, अगर ऐसा मुमकिन नहीं है इमाम के साथ इमाम का खुतबा सुनने, इमाम के साथ नमाज़ें पढ़ने, तो अपने अपने खेमों के अंदर ये दोनों वक्त की नमाज़ें जहर और असर की बाजमात अदा कर लें कसर के साथ में। अब अगर आदमी की तबीयत उलझन का शिकार हो जाइए, थक चुकी है, तो ज़रा चंद मिनट के लिए आप तैलूला कर लें, खाना होना खाने के बाद आप ज़रा सा आराम कर लें, और फिर उठने के बाद कोई नफिल और कोई सुन्नत नहीं है, ये जान लीजिए अरफात के मैदान में। और ये इतना अजीम दिन है अरफा का, सुनन इब्न माजा और सुनन तिर्मिज़ी की रवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हज अरफा, अरफात अरफा ही हज है, यानी अरफात के मैदान में क़याम करना, वहाँ हाजिर होना, यही हकीकत में हज है। ये हज का सबसे अहम रुकन है वकूफ़ अरफा। लिहाजा वहाँ पर आप नमाज अदा करने के बाद फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की का जिक्र, तिलावत कुरान, तौबा इस्तिग़फ़ार, अपने गुनाहों से सच्ची तौबा, और इसी तरह से दुनिया और आखिरत की भलाई के वास्ते आप जो कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन से सवाल करना चाहें सवाल करें। ये दिन ऐसा अजीम दिन है, बुखारी और मुस्लिम और सुनन अबू दाऊद वगैरह की रवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों के सामने फख्र महसूस करता है और कहता है कि मेरे फरिश्तों सुनो, देखो ये मेरे बंदे हैं, कितने परागंदा हालत में, बाल अटे हुए और उनके जिस्मों और बदन के नशेब फराज को देखो, कितनी आजजी के साथ, कितनी बेबसी, लाचारी और मजबूरी के साथ, इंकसारी के साथ मेरे दरबार में हाजिर हुए हैं। अरे फरिश्तों तुम लोग गवाह रहना, मैंने इन सबको माफ़ कर दिया। इतना अजीम दिन है अरफा का। अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन दुआ जो अरफा के दिन की जाती है उससे बेहतर कोई दुआ नहीं है। और सुनन तिर्मिज़ी की रवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे ज़्यादा अरफा के दिन ही लोगों को, अपने बंदों को जहन्नम की आग से आज़ादी का परवाना अता करता है। इतना अजीम, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जितने भी अय्याम हैं उन तमाम अय्याम में सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन यौम अरफा के दिन अपने बंदों को जहन्नम की आग से आज़ाद करता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रवायत में है कि इस दिन जो मैंने और मुझसे पहले जो तमाम अंबिया ने जो दुआ मांगी थी वो दुआ ये है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका ला लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा के दिन और आपसे पहले तमाम अंबिया ने ये दुआ अरफा के दिन मांगी थी। अल्लाहु अकबर। अरफा का, अरफात के मैदान को आप देखें, हकीकत में ईमान ताज़ा हो जाता है लोगों को, जिस रंग ढंग और जिस आजजी बेबसी का वो मुजाहरा करते हैं, कोई रास्ता भटका हुआ है, कोई पहाड़ पर चढ़ करके हाथ उठा करके दुआ मांग रहा है, कोई कहीं कोई किसी हालत में पड़ा हुआ है, ऐसा लगता है कि जैसे महशर बपा हुआ है, ऐसी हालत होती है लोगों की। अल्लाह अकबर। वो मंजर आदमी के दिल को झकझोर देने के लिए काफ़ी है, आदमी के ईमान को ताज़ा कर देने के लिए काफ़ी, अगर उसके दिल में ज़र्रा बराबर भी ईमान की रमक और ईमान की गुंजाइश होगी तो। अब आप अरफा के दिन जहर और असर की नमाज अदा करने के बाद जिक्र अजकार तौबा इस्तिग़फ़ार में मशगूल हो जाएं और ग़ुरूब शम्स का इंतज़ार करें, सूरज के ढलने का इंतज़ार करें। मगरिब की नमाज कहाँ पढ़ना है? माशाअल्लाह, मुज़दलिफ़ा के अंदर पढ़ना है। आप सूरज के ग़ुरूब होने के बाद मुज़दलिफ़ा की तरफ कूच करें। अरफात में बहुत सारे जो है लोग ऐसे ऐसे काम करते हैं जो खिलाफ़े शरा और खिलाफ़े सुन्नत हैं, उन तफसील का वक्त नहीं है, वक्त ज़्यादा हो रहा है, मैं सरसरी तौर पर बता रहा हूँ। बहुत सारे बाद लोग जबल रहमत पे जाते हैं, कहते हैं जब तक हम उस पर चढ़ेंगे नहीं वहाँ से नहीं दुआ मांगेंगे, हमारा यौम अरफा और वकूफ़ अरफा माना ही नहीं जाएगा, कबूल ही नहीं होगा। तो बहुत सारे गलतियाँ लोग करते हैं वहाँ अरफात के मैदान में।
बहरहाल मुजदलफा आप पहुँचे। मुजदलफा में मगरिब और ऐशा की नमाज जमात और कसर के साथ पढ़नी है। इन दो नमाजों से पहले और इनके बाद, जैसा कि बुखारी की रवायत में अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अरफात से मुजदलफा तशरीफ़ लाए तो आपके लिए अजान कही गई, और अजान और इकामत हर नमाज के लिए अलग अलग इकामत कही गई, और उन दोनों नमाजों के दरमियान और उन दो नमाजों के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी तरह की कोई सुन्नत कोई नफिल साबित नहीं है। लिहाजा मुजदलफा में पहुंचने के बाद मगरिब और ऐशा की नमाज अदा करने के बाद दीगर जो ज़रूरियात हैं, खाना पीना है, पेशाब पैखाना, कज़ाए हाजत और दीगर जो ज़रूरियात हैं, उससे फारिग हो जाने के बाद आप सो जाएँ। सो जाना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर सोए नमाज के बाद। हाँ, जो औरतें हैं, मर्द उनके साथ में हैं, या इसी तरह से कमज़ोर बच्चे हैं, माजूर बच्चे हैं, उनको उनके साथ में आधी रात ही को वो कूच कर सकते हैं कहाँ, मीना की तरफ। लेकिन जो हट्टे कट्टे नौजवान लोग हैं उन्हें पूरी रात मुजदलफा के अंदर गुजारनी है और फिर फज्र की नमाज मुजदलफा के अंदर पढ़नी है। फज्र की नमाज के बाद सूरज के तुलू होने के वक्त आपको मुजदलफा से फिर कूच करना है, कहाँ की तरफ, मीना के रास्ते से होकर के, या तो मुजदलफा में आप कंकरियाँ मोटे चने के बराबर आप कंकरियाँ चुन लें, या फिर मीना के रास्ते में आपको जहाँ कहीं भी कंकरी नज़र आए आप वहाँ से 7 कंकरियाँ चुन लें। उन 7 कंकरियों को अपनी मुट्ठी में अपने थैले में लेकर के जमरा की तरफ चले जाएँ, जमरात की तरफ वहाँ जाने। अब ये 10वीं ज़िलहिज्जा यौमुन नहर का दिन शुरू हो गया है, तो 8वीं ज़िलहिज्जा को क्या करना है वो मालूम हो गया, 9वीं ज़िलहिज्जा को क्या करना है वो मालूम हो गया, 10वीं ज़िलहिज्जा को अब आप जमरात की तरफ चलेंगे। वहाँ जा करके जो सबसे बड़ा जमरा है, बाद लोग शैतान बोलते हैं उसको, जो सबसे बड़ा जमरा है उस वहाँ जा करके 7 कंकरियाँ मारेंगे। एक साथ 7ों को नहीं मार देना है, बल्कि एक एक कंकरी उठा उठा करके मारना है और हर कंकरी के साथ अल्लाह अकबर कहना है। बाज़ लोग जब कंकरी मारते हैं तो उनका ख़ास तौर से हिंदुस्तान नेपाल के जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं ज़रा दूसरे मिजाज के होते हैं, वो कूद कूद करके गालियाँ दे करके, हाँ यह रहा जो है यही तो था जो हमारे इब्राहिम को बहका रहा था, और बहुत सारी बातें हफवात बकते रहते हैं, और वो एक हंसी का मंजर होता है, देखो तो हंसी आती है कि ऐसे ऐसे लोग हैं जो दीन से नावाकिफ लोग हैं। बहरहाल वहाँ पर आपको 7 कंकरियाँ, सिर्फ एक ही जमरा को मारना है, जो सबसे बड़ा जमरा है सिर्फ उसी को मारना है, मार करके आप मीना की तरफ कूच कर जाएं, जहाँ पर आपके खेमे लगे हुए हैं वहाँ पर आप तशरीफ़ लाएं। वहाँ आने के बाद आपको सबसे पहला काम कुर्बानी करना है। आजकल तो बहुत सारी फैसिलिटी, बहुत सारी जो है वहाँ के शरीका कंपनियाँ वगैरह हैं जो पहले ही से कुर्बानी का पैसा वगैरह ले लेती हैं, स्लिप दे देती हैं, आप फ़ोन करें मालूम करें कुर्बानी हो गई नहीं हुई, गोश्त अगर लेना चाहें तो गोश्त मंगा कर खाएँ पकाएँ। कुर्बानी हो जाने के बाद जो तीसरा जो काम करना है वो सर के बाल को मुड़ाना है, निकलवाना है या छोटे करवा लेना है। 10वीं ज़िलहिज्जा को 4 काम करने होते हैं। सबसे पहला काम कंकरी मारना, दूसरा काम कुर्बानी करना, तीसरा काम सर के बाल निकालना या इसे छोटे कराना, चौथा जो काम है, चौथा और पांचवा काम, आप सर के बाल निकाल लिए आप हलाल हो गए, आप हलाल हो गए, सारी चीज़ें आपके लिए हलाल, लेकिन अभी बीवी हलाल नहीं हुई, बीवी अभी हलाल आपके लिए नहीं हुई है, सारी चीज़ें आप कपड़े पहन, एहराम उतार करके, गुसल करके, खुशबू लगा के, नए कपड़े, सिले हुए कपड़े सब कुछ पहन सकते हैं। अब आप ये सब करके नहा वहा करके आप खाने काबा की तरफ रुख करेंगे, बैतुल्लाहिल हराम पहुँचेंगे, वहाँ सबसे पहले तवाफ़े इफाज़ा करेंगे, खाने काबा का तवाफ़ करेंगे, और फिर वो तमाम तफसीलात हमने इससे पहले दर्स में बयान की। तवाफ़ करने के बाद आप मुकाम इब्राहिम में जाएंगे, सुन्नत वहाँ 2 रकात अदा करेंगे, पहली रकात में सूरह काफ़िरून, दूसरी रकात में सूरह इखलास पढ़ेंगे, और फिर उसके बाद खाने काबा को इस्तलाम करेंगे, और फिर उसके बाद सफ़ा मरवा की तरफ चले जाएंगे, वहाँ भी हाथ उठा करके दुआ की जाएगी। फिर वो तमाम तफसीलात इससे पहले वाले दर्स में हमने बयान कर दिया है। तो हलक यानी बाल निकालने के बाद खाने काबा आना है, और उसके बाद तवाफ़े इफाज़ा करना है, फिर सफ़ा मरवा की सही करना है। अब वापस आपको मीना की तरफ आना है, मीना में रात गुजारना, 11वीं ज़िलहिज्जा 12वीं ज़िलहिज्जा को मीना में रात गुजारना वाजिब है, वाजिब है।
13वीं ज़िलहिज्जा जो है, अगर कोई शख्स वहाँ पर रात गुजारता है और कंकरियाँ मार करके 13 ज़िलहिज्जा को, और फिर 11वीं 12वीं 13वीं इन तीनों दिनों में जमरात को, तीनों जमरात को कंकरियाँ मारना है एक एक करके, और पहले और दूसरे जो जमरा है, जो छोटा जमरा है, पहला छोटा जमरा है, फिर उसके बाद दरमियान वाला जमरा है, इन दोनों जमरात को कंकरियाँ मारने के बाद आपको किबला रुख होना है। यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ करना, हाथ उठा करके दुआ करना साबित है। रसूलुल्लाह आप पहले जमरे को जो सबसे छोटा है उसको सात कंकरियाँ मारें अल्लाह अकबर कह करके, और फिर खाने काबा, ये जमरात है, और उसके बिल्कुल अपोजिट में खाने काबा है, आप खाने काबा की तरफ किबला रुख हों और हाथ उठाएँ, और दुनिया और आखरत की भलाई के लिए जो भी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप दुआ करना चाहें कर सकते हैं। फिर दूसरे जमरात को कंकरी मारने के बाद फिर खाने काबा की तरफ मुतवज्जे हों और हाथ उठा करके दुआ करें, मगर तीसरे जमरात जो सबसे बड़ा है उसको मारने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ साबित नहीं है। इस तरह से फिर 13वीं ज़िलहिज्जा को कंकरियाँ मारने, और ये कंकरी जो मारने का वक्त है वो आधी रात तक है, और अल्हम्दुलिल्लाह सऊदीया और अहले खादिम अल-हरमैन शरीफ़ ने इतना इंतज़ाम कर दिया है कि पहले जैसी मशक्क़तें, इतने रास्ते जमरात को तक पहुंचने के लिए, इतने रास्ते फ्लाई ओवर, इतने सारी चीज़ें बना दिया है कि अल्लाह अकबर की देख करके रश्क आता है। वरना आज से तकरीबन 10 साल पहले जो हालत थी, जो आदमी गिर जाता फिर उसकी मौत यकीनी थी, जो आदमी गिर जाता उसमें उसकी मौत यकीनी थी, उसे कोई नहीं बचा सकता। आज तो फ़िज़ाई जो है, कमांडर जो है फ़िज़ाई, उनकी हिफाजत होती है, ज़मीनी सतह पर वहाँ की शुरता, वहाँ की पुलिस जो है घेर लेती, कोई आदमी जैसे ही गिरता फौरन पुलिस उसको घेर लेती है, उसको बचाती है, बहुत ज़्यादा जान और माल की हिफाजत अब हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ताला का करम है। और फिर अब आपका हज मुकम्मल हो गया, आप मक्का से जब निकलना चाहें, जब भी निकलना चाहें, निकलने से पहले एक आखिरी रुकन आपके लिए अभी बाकी बचा है, और कौन सा रुकन है? तवाफ़े विदा, अलविदाई तवाफ। बुखारी की रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई भी शख्स मक्का को इस हाल में नहीं छोड़े कि वो तवाफ़ ना किया हो, तवाफ़े विदा करके, खाने काबा का तवाफ़ करके ही मक्का से वो रुख्सत हो। और फिर जो लोग हज करने जाते हैं फिर मक्का से मदीना की तरफ आते हैं, बकिया जो लोग वहीं के रहते हैं आज यमन वगैरह शाम वगैरह के लोग, वो सीधा फिर अपने मुल्क रवाना हो जाते हैं। अल्लाह ये मुख्तसर तौर पर ये हज के जो तरीका है इसको समझाने के लिए ब्लैक बोर्ड हो या प्रोजेक्टर वगैरह हो तो उसको अच्छी तरह से समझाया जा सकता है, आदमी सुन करके बहुत सारी बातें समझ में नहीं आती हैं। बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें, हम तमाम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हज करने, उमरा करने की तौफीक अता फरमाए, हम तमाम लोगों के गुनाहों की बख्शिश का सबब बनाए। आमीन। अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, वस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।